कैमरा, आज वीडियो बनानी है। अरे हाँ, मुझे याद है, आज तो वीडियो बनानी है। और गेम क्या था? हाँ, याद आ गया, सबवे सर्फ। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, आज मैं खेलने वाला हूँ जिस गेम के 1 बिलियन डाउनलोड्स हैं। और आपको थंबनेल देख के तो पता चल ही गया होगा कि मैं कौन सा गेम खेलने वाला हूँ। उस गेम को आप सबने बचपन में भी बहुत खेला होगा, जो कि कभी ख़त्म भी नहीं होता। उस गेम का नाम है सबवे सर्फ। आज हम वही गेम खेलने वाले हैं, तो चलिए गेम को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, ये जो मैंने ऐप खोली है pokegames.com, इस गेम में बहुत सारे गेम्स हैं और यहाँ पे मुझे सबवे सर्फ मिला है। और आपको प्ले स्टोर से इन गेम्स को डाउनलोड करने की ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पे देखिए, टेम्पल रन भी है, सबवे सर्फ भी है, माय परफेक्ट होटल भी है, सारे गेम्स हैं। एक है स्टिकमैन हुक, ये भी है। तो हम तो सबवे सर्फ खेलेंगे, तो चलिए सबवे सर्फ। तो हम गेम को स्टार्ट करते हैं। ओके, कंप्यूटर पे हार्ड है। तो गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। अरे मैं चाहता था, उस साइड से ट्रेन आई, इस साइड से भी एक और ट्रेन आ गई। और हाँ गाइस, हमारे 200 सब्सक्राइबर हो गए। आप सभी के लिए थैंक यू। तो गाइस, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और हमें फॉलो करिए। हमें 1K सब्सक्राइबर पे ले आइए। पहले आप हमारे करवाएंगे 300 सब्सक्राइबर, 400, 500, बढ़ते जाएंगे। फिर 1K पे तो आपके लिए लाइव आ रहा हूँ, बात करने लाइव स्ट्रीम पे।
अबे वापिस से प्ले करते हैं गेम को। अबे वो तो मुड़ा भी नहीं, ऐसे कैसे हो गया? मतलब मैं 728 की स्पीड में भागा हूँ। भाई देखिए, मैंने कोई माउस को नहीं लाया, ना ही ये बटन दबाया, और ये अपने आप कैसे हो गया?
आई होगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय।